अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सरफराज अहमद और इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि घर की अगर मोटर ख़राब हो जाए तो वो कैसे बनाते हैं। जो अभी डीसी मोटर निकली हुई हैं 12 वोल्ट की, वो हमारी मोटर जो है वो ख़राब हो गई थी, तो हमने उसको किस तरह बनाया है इस वीडियो में हम देखते हैं, ताकि आप अपने घर की चीज़ें जो है ना वो ख़ुद बना सकें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह आप डीसी मोटर को खोलकर उसकी चीज़ें सेट करके दोबारा उसको वापस लगा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आजकल डीसी पंप हर घर में लगाए जा रहे हैं, क्योंकि ये बिजली पे भी सप्लाई लगा के लोग चला सकते हैं, बिजली ना हो तो बैटरी पे चला सकते हैं डायरेक्ट, और प्लेट पे भी ये चलाए जा सकते हैं, सोलर प्लेट्स पे। इस वजह से ये आम हो रहे हैं, क्योंकि गर्मी की वजह से अक्सर लाइट बंद रहती है, लोड शेडिंग रहती है। तो हमारा ये पंप जो है ना वो चलते चलते बंद हो गया था और हम इसको खोल के चेक कर रहे हैं कि इसमें मसला क्या है। हमने ये कोई 1.5-2 महीने पहले लगाया था। बिजली वाला पंप रिमूव करके ये वाला पंप हमने फ़िट करवाया था। तो आज इसको हम खोल के चेक कर रहे हैं कि मसला हो गया इसके अंदर कोई 1.5-2 महीने बाद। तो ये कचरा आया हुआ था, आपके सामने हमने इसको साफ़ किया है। ये मोटर के नीचे जो वाइट कलर के इसके ये पेच से होते हैं, इनको हमने खोला है। ये देखें, इसको हम खोलेंगे तो इसके अंदर अगर कोई कचरा वगैरह है तो उसे रिमूव कर देंगे। ठीक है, इसको हमने तार इसलिए बांधी हुई है पाइप को कि पाइप जो है बोर का पाइप है, ये नीचे भी गिर सकता है। अगर ये नीचे गिर जाएगा तो फिर हमारे लिए मसला बन जाएगा। ये हम इसको तार को, वायर को पाइप के साथ ये बांध रहे हैं, ताकि जब हम मोटर को चेक करें, रिपेयर करें, तब तक ये नीचे ना गिरे। ये जी हमारे पास ग्रीन कलर की डीसी मोटर है, पंप है, जिसको हम खोल के चेक करेंगे कि इसमें मसला क्या आ रहा है। तो इसकी एक तो सील लीक है, वो रिमूव करनी है। आपको दिखाएंगे कि सील कहाँ से किस जगह पे होती है और कैसे उसको आपने निकालना है, और इसकी जगह पे आपने फिर नई लगा देनी है। तो आप देखें, क्योंकि ये पानी जो है बता रहा है कि यहाँ पे सील जो है वो लीक है। और दूसरा, इसमें हमने जो वर्मा होता है उसको ग्रीस करना होता है या लुब्रिकेंट लगाना होता है उसके ऊपर, ताकि मोटर सही सलामत जो है वो चलती रहे, मसला ना करे। अगर लुब्रिकेंट नहीं होगा तो मोटर जैम हो जाएगी और फिर वर्क नहीं करेगी। ये वर्मा है, आप देख रहे हैं, ये जो स्टील का वर्मा आपको नज़र आ रहा है, साथ में प्लास्टिक की रबड़ लगी हुई है, और इसके अंदर जो वर्मा होता है उसको हमने ग्रीस करना होता है। लेकिन वर्मे को तो हम ग्रीस कर देंगे, लेकिन अंदर जो इसकी सील है छोटी सी मोटर की, वो हमें खोल के निकालनी पड़ेगी और उसकी जगह पे नई लगानी पड़ेगी। ये जी हमने वर्मा जो है वो निकाल रहे हैं। उसके बाद इसका ना जोड़ जो है तार का, वो भी सड़ा हुआ है, वो भी हमने फ़िट करना है। तो वीडियो आपने एंड तक देखनी है, ताकि आपको खुद घर में बैठ के आप अपनी जो वाटर पंप है वो उसको रिपेयर कर सकें। अगर हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि हमारी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। हम ज़्यादातर तो नेचुरल वीडियोज़ बनाते हैं, नेचुरल व्लॉग बनाते हैं। तो लेकिन ये एक टेक्निकल किस्म की वीडियो थी, हमने कहा ये भी बना दें ताकि हर किसी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो। ये जी हम सील निकाल रहे हैं। इसके अंदर ये रबड़ की हमने निकाली है, पहले जैम सा लगा हुआ था जिसे जैन कहते हैं। इसके बाद ये छोटी सी सील अब आपको निकाल के दिखाएंगे। ये है जी छोटी सी सील जो अभी हमने रिमूव करनी है, ख़राब हुई पड़ी थी। ये वाली, ये छोटी सी होती है, रिंग टाइप होती है, और ये हमने निकाल दी है। अब इसकी जगह पे नई लगा देंगे। जब तक नई लेके आता है बंदा, तब तक हम इसका जोड़ लगा लेते हैं। ठीक है, ये जी इसका जोड़ जो है वो जला हुआ था, स्पार्किंग की वजह से अक्सर जोड़ जल जाते हैं। हमने जोड़ जो है वो लगा दिया। अब वर्मा इसके अंदर दोबारा फ़िट कर रहे हैं, क्योंकि हमने सील इसके अंदर नई डाल दी है, फ़िट कर दी। जैसे ही निकाली थी वैसे ही नई सील वहाँ पे फ़िट कर दी है। अब इसको हम दोबारा से वापस
बंद कर रहे हैं जैसे हमने इसको खोला था। इतनी सी बात होती है, लेकिन एक चीज़ जो हमने एंड में बतानी है वीडियो के, वो ज़रूरी होती है। वो इसका जो जोड़ होता है उसको भी हमने साफ़ करना होता है। अब आप देखें, ये हमने इसको ऑयल लगाया है। हमारे पास मोबाइल ऑयल पड़ा हुआ था, लेकिन आप ग्रीस भी लगा सकते हैं वर्मे को, ताकि मोटर जैम ना हो। ये हम ग्रीस की जगह पे ऑयल यूज़ कर रहे हैं। मोबाइल ऑयल ये यूज़्ड है, बाइक से हमने निकाला था और बोतल में डाल के रख लिया था ताकि कभी इस्तेमाल हो जाता है। ज़्यादातर ये लुब्रिकेंट के तौर पर इस्तेमाल होता है। नट बोल्ट वगैरह जब खुल ना रहे हों तो वहाँ पे लगाया जाता है। ये जी हम वापस इसको फ़िट कर रहे हैं। वर्मा लगाने के बाद सील हमने इसके अंदर न्यू डाल दी है और आपने देखा है कि छोटी सी सील थी जो कि लीक हुई पड़ी थी। अब आप देखें, ये जो हमारे पास मोटर है, ये इसके फ़ायदे भी हैं, नुकसानात भी हैं। फ़ायदा इसका ये है कि बिजली हो ना हो आप सुकून से इसको चला सकते हैं। ठीक है, आपके पास बैटरी है, सोलर प्लेट है। लेकिन नुकसान ये है कि आपको ये कभी कभी धोखा दे जाती है, इसकी वजह से आपको परेशानी हो सकती है। लेकिन अब चूँकि हर घर में लग चुकी हैं तो आपको इसका पूरा तरीक़ाकार मालूम होना चाहिए। इसको फ़िट कैसे करना है, खोलना कैसे है। आपके सामने हमने इसको खोला है, अब आपके सामने ही इसको हम बंद कर रहे हैं ताकि आपको सारा जो प्रोसीजर है वो पता चल जाए। ठीक है, इसके साथ जो है इसको वापस हम जब फ़िट करेंगे, फ़िट करने के बाद इसके साथ जो वायर लगी होती है उसको टेप स्टेशन लगाना ज़रूरी होता है। अगर हम उसको टेप स्टेशन नहीं लगाते, फिर दोबारा से स्पार्किंग होगी, फिर कोई जोड़ जल जाएगा और फिर हमें इसको वापस ज़मीन से निकाल के सेट करना पड़ेगा। कुछ लोगों ने ये ज़मीन के ऊपर, मोटर के ऊपर ही फ़िट किया होता है, तो वहाँ से फिर थोड़ा सा ईज़ी हो जाता है इसको निकालना और रिपेयर करना। लेकिन हमने इसको बोर वाले पाइप के अंदर ही डाला हुआ था, कोई 18 से 20 फीट नीचे। हमने इसको टेप स्टेशन लगा दी है यहाँ पे, और नेक्स्ट हमने जैसे इसको खोला था वैसे ही बंद करने से पहले एक चीज़ ये आप नोट कर लेंगे। ये देखें, हमने ये प्लास्टिक का जो इसका जोड़ है नीचे, उसको ऊपर से तो साफ़ कर लिया था, लेकिन उसके नीचे भी ऐसे लग रहा है जैसे कोई चीज़ें जड़ें वगैरह फंसी हुई हैं, तो उनको हम निकालेंगे, खोल लेंगे। ये आपके सामने खोला है और उसको खोल के उसके अंदर स्प्रिंग लगा होता है, उसको भी साफ़ करेंगे, पानी के अंदर धो लेंगे। ये जो स्प्रिंग है इसमें आप देखें सारा कचरा आया हुआ है। ये देखें, ये कचरा हमने रिमूव कर दिया और इसके अंदर बाकी जो चीज़ें हैं ये बाल्टी के अंदर इसको हम धो लेंगे तो वो भी साफ़ हो जाएंगी। ये बाल्टी के अंदर हम इसको वॉश कर रहे हैं। वॉश करने के बाद इसको दोबारा हम फिट कर देंगे जैसे ये रिमूव किया था, और उसके बाद ऐसे ही इसके ऊपर ला के मिसाइल पंप या मोटर पंप वापस रख देंगे, ये जो डीसी पंप है, और इसको ज़ेरे ज़मीन वैसे ही हम वापस डाल देंगे। तो इस तरीके से आप मुकम्मल तौर पर अपनी डीसी वाटर पंप घर पे रिपेयर कर सकते हैं। मुकम्मल तरीका आपने जाना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें। थैंक यू।